क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत हिमालय माउंटेन का निर्माण कैसे हुआ? दरअसल आज से लगभग 50 मिलियन साल पहले हमारी धरती पर केवल एक ही कॉन्टिनेंट हुआ करता था, जिसका नाम था पैंजिया। फिर लाखों सालों में टेक्टोनिक प्लेट्स के खिसकने से पैंजिया कई लैंडमास में टूट गया, जिसमें से एक विशाल भूभाग हमारे भारत का भी था, जो लाखों सालों में नॉर्थ की तरफ बढ़ते हुए यूरेशियाई महाद्वीप से जा टकराया। और इस दोनों भूभागों के टकराव से इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर जनरेट हुआ कि इनके टकराव से बहुत सारा चट्टान और मिट्टी का मलबा ऊपर की ओर उठा, जिससे ये धीरे धीरे हिमालय के विशाल पर्वत श्रृंखलाओं में बदल गया। और वही हिमालय अभी लगभग 2900 किलोमीटर में फैला हुआ है, जो भारत को नेपाल और दूसरे देशों से जोड़ता है।